अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए लाइक कमेंट शेयर ज़रूर किया करें ताकि ये वीडियो दूसरे लोगों तक भी पहुंच सके। आज हम आपको मिग वेल्डिंग के बारे में बताएंगे, इसको कैसे कनेक्ट किया जाता है और इसके फंक्शन क्या क्या हैं, सब कुछ बताएंगे। वीडियो को ज़रा गौर से देखिएगा।